नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल रतन एजुकेशन पॉइंट में। दोस्तों आज एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के सामने आ रही है। दोस्तों खुशखबरी ये है कि उत्तर प्रदेश अन्न सेवा चयन आयोग ने आकर अपना एक रिजल्ट जारी कर दिया। दोस्तों रिजल्ट ये है जूनियर असिस्टेंट का। दोस्तों लगभग इसको 1 साल हो गए थे एग्ज़ाम हुए, लेकिन किसी कारण पता नहीं किस कारणवश इसका रिजल्ट अनाउंस नहीं किया जा रहा था। दोस्तों इसका रिजल्ट अब अनाउंस कर दिया गया है। दोस्तों इसका जो एग्ज़ाम हुआ था वो रिटन एग्ज़ाम हुआ था दोस्तों। तो दोस्तों इसका रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं हम ये अन्न सेवा चयन आयोग की वेबसाइट पर हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा ये वेबसाइट। दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है न्यूज़ अलर्ट से दोस्तों ये सेक्शन है, इसमें हम क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर क्लिक हियर, यहाँ देखिए लिखा हुआ है क्लिक हियर टू व्यू रिटन एग्जामिनेशन। दोस्तों यहाँ पर 4 एग्ज़ाम ऑब्लिक 2019 का दोस्तों ये रिजल्ट है। दोस्तों ये रिजल्ट अनाउंस कर दिया गया है। दोस्तों इसको चलिए इसको हम क्लिक करके देखते हैं क्या। दोस्तों ये देखिए हमने उस पर क्लिक किया था, तो क्लिक करने के बाद दोस्तों हम इस पेज पे पहुँच रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर व्यू रिजल्ट देखिए लिखा हुआ है। दोस्तों चलिए इसको क्लिक करके और देखते हैं क्या होता है। इस पर क्लिक करते हैं। दोस्तों ये हमने क्लिक किया। दोस्तों यहाँ पर देखिए हम इस सेक्शन पर पहुँच गए। दोस्तों हमने यहाँ पर लिखा हुआ है कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन नंबर, और क्या कहते हैं यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको भरना है, और यहाँ पर जेंडर भरना है, और इसके बाद इंटर वेरिफिकेशन कोड दोस्तों ये कैप्चा है, इसको हमको यहाँ फिल करना है। फिल करने के बाद हम यहाँ पर सी रिजल्ट पे क्लिक करेंगे और हमारा रिजल्ट डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों इस तरीके से आपको अपना रिजल्ट चेक करना है। अगर दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।